نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم محترم سامعین اکرام آج ہم اپنے کورس کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور استقامت عطا فرمائے میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی آیت مقدسہ تلاوت کی جس میں قرآن مجید کے متعلق اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ کہ ہم نے قرآن مجید کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا بس ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا تو ہمارے پڑھنے پڑھانے کا مقصد یہی ہونا چاہیے کہ ہمیں اس قرآن مجید سے نصیحت مل جائے قرآن مجید سے نصیحت کا مطلب کیا ہے اللہ پاک دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ کہ جب ان پر قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے ان کے سامنے قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کے ایمان بڑھ جاتا ہے ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اور وہ اللہ پر توکل رکھنے والے ہوتے ہیں تو قرآن کا مقصد نصیحت ہے اور نصیحت کیا ہے نصیحت یہی ہے تو ہمیں سب سے پہلے یہی نیت کرنی چاہیے کہ ہم نے انشاءاللہ اس قرآن مجید کو حاصل کرنا ہے اس کا ترجمہ سیکھنا ہے مقصد کیا ہے کہ اس سے ہمیں نصیحت مل جائے اب ہم اللہ کے فضل و کرم سے اپنے کورس کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں چند باتوں کا جاننا ضروری ہے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اللہ کی کتاب کو اس کے الفاظ کو سمجھنے کے لیے ہم وقت دے رہے ہیں تو سب سے پہلے یہ سمجھ لینا چاہیے کہ قرآن مجید کے اندر ٹوٹل 78,000 الفاظ ہیں اور اگر متشابہات اس سے علیحدہ کر دیے جائیں یعنی ایک جیسے الفاظ جو موجود ہیں ان کو علیحدہ کر دیا جائے تو ٹوٹل 17,000 الفاظ رہ جاتے ہیں اور چند بنیادی قواعد جو ابھی ہم بتائیں گے آپ کو یہ سیکھ لینے کے بعد صرف 4,500 یعنی 4,500 الفاظ رہ جاتے ہیں جن کا ترجمہ سیکھنا ہوتا ہے تو قرآن پاک کا سیکھنا انتہائی آسان ہے اس کا ترجمہ سیکھنا بنسبت عربی کے انتہائی آسان ہے ایک عام عربی ہے کہ آپ اس کے بہت سارے قواعد ہیں اس کو سیکھتے ہیں بولتے ہیں لیکن قرآن پاک کا ترجمہ یہ انتہائی آسان ہے اس کے لیے ہمیں اپنی آنکھوں کا استعمال کرنا ہے دیکھنا ہے کہ کس طرح کورس کروایا جا رہا ہے کیا پھر کان کا استعمال کرنا ہے کیا الفاظ بولے جا رہے ہیں اپنے ہاتھوں کا استعمال کرنا ہے اور اشاروں کو دیکھنا ہے کس طرح اشارہ کیا جاتا ہے اشاروں سے بات سمجھ آتی ہے یعنی اپنے پورے وجود کو استعمال کرنا ہے قرآن مجید کے ترجمہ کو حاصل کرنے کے لیے تو آج کے درس میں سب سے پہلی بات یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز کو جوڑا جوڑا بنایا ہے انسانوں میں جوڑا جوڑا جانداروں میں جانوروں میں حتیٰ کہ درختوں میں وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا ہم نے تمہیں جوڑا جوڑا بنایا ہے تو یا تو چیز مذکر ہوتی ہے یا مؤنث ہوتی ہے نر جسے مذکر کہتے ہیں اور مادہ اس کو مؤنث کہتے ہیں تو لفظ جو بھی الفاظ ہم بولتے ہیں یا تو وہ مذکر ہوتے ہیں یا مؤنث ہوتے ہیں اشیاء میں بھی ناموں میں بھی
जैसे आप हजरात के सामने कुर्सी है, कुर्सी मुअन्नस है, पंखा आपको नजर आ रहा है वो मुजक्कर है। तो ये एक मिसाल है कि जितनी भी अशिया हैं, बाज अशिया को अल्लाह ने मुजक्कर बनाया है, बाज को मुअन्नस बनाया है। इसी तरह हम भी बाज अशिया को मुजक्कर इस्तेमाल करते हैं, बाज को मुअन्नस इस्तेमाल करते हैं। तो हमने इशारों के जरिए, इशारों का इस्तेमाल भी करना है सीखने के लिए, समझने के लिए। तो मुजक्कर का इशारा क्या होगा, हम अपने कोर्स में मुजक्कर का इशारा क्या करेंगे? मुजक्कर के लिए हम सीधे हाथ का इस्तेमाल करेंगे और मुअन्नस के लिए हम उल्टे हाथ यानी बाएं हाथ का इस्तेमाल करेंगे। जाहिर सी बात है कि मुजक्कर नर ज़्यादा ताकतवर होता है और हमारा बायां दायां हाथ वो भी ज़्यादा ताकतवर होता है। इस वजह से हम दाएं हाथ को मुजक्कर के लिए इस्तेमाल करेंगे और बायां हाथ बनिस्बत दाएं हाथ के कमज़ोर होता है और मादा यानी मुअन्नस भी बनिस्बत मुजक्कर के कमज़ोर होती है, इसलिए हम उसके लिए बायां हाथ इस्तेमाल करेंगे। तो मुजक्कर के लिए इशारा हमारा बाएं हाथ से दाएं हाथ से होगा और मुअन्नस के लिए इशारा हमारे बाएं हाथ से होगा। इसी तरह अरबी ज़बान के अंदर और दीगर ज़बानों में थोड़ा सा फ़र्क है। अरबी ज़बान के अंदर वाहिद है यानी एक के लिए वाहिद का लफ्ज़ बोला जाता है, दो के लिए तस्निया का लफ्ज़ बोला जाता है, दो से जब ज़्यादा होते हैं तो उसके लिए जमा का लफ्ज़ बोला जाता है। लेकिन दीगर ज़बानों में एक के लिए वाहिद और एक से ज़्यादा उसको जमा कहते हैं। अरबी ज़बान में सिर्फ फ़र्क यह है कि दो के लिए अलहदा लफ्ज़ बोला जाता है जिसे तस्निया कहते हैं और दीगर ज़बानों में दो को भी जमा ही कहा जाता है, यानी एक से ज़्यादा जितनी भी चीज़ें होंगी उसको जमा कहा जाएगा। तो वाहिद के लिए हम अरबी सीख रहे हैं तो हम तीनों चीज़ों को बोलेंगे। वाहिद के लिए हमारा इशारा यह होगा एक उंगली, तस्निया के लिए हमारा इशारा दो उंगलियां और जमा के लिए हमारा इशारा यह होगा, जमा के लिए हमारा इशारा यह होगा। दोबारा सुन लीजिए, वाहिद के लिए इशारा कोई एक चीज़ है, किसी एक चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं, किसी एक फ़र्द के बारे में हम बात कर रहे हैं तो उसके लिए इशारा ये। कोई दो चीज़ें हैं, दो अफराद हैं, उनके मुतालिक हम बात कर रहे हैं तो उसके लिए इशारा यूं। और अगर तीन चीज़ दो से ज़्यादा चीज़ें हैं यानी जमा हैं या ज़्यादा अफराद हैं जिनके बारे में हम गुफ्तगू कर रहे हैं, हम बता रहे हैं तो उसके लिए इशारा हमारा ये होगा। तो आपको दो चीज़ें बता दी, पहली चीज़ मुजक्कर और मुअन्नस। मुजक्कर के लिए हमारा इशारा दायां हाथ, मुअन्नस के लिए हमारा इशारा बायां हाथ। और अरबी ज़बान में और दीगर ज़बानों में फ़र्क है, अरबी ज़बान में तस्निया का लफ्ज़ इजाफी बोला जाता है, वाहिद के बाद तस्निया का लफ्ज़ और तस्निया के बाद फिर जमा का नंबर आता है, यानी दो से जब ज़्यादा चीज़ें होती हैं, तीन हों, चार हों, पाँच, उसे जमा कहा जाता है। तो वाहिद के लिए हमारा इशारा यूँ होगा, तस्निया के लिए हमारा इशारा यूँ होगा और जमा के लिए हमारा इशारा यूँ होगा। अब तीसरी बात आप ये समझ लीजिए कि कोई भी लफ्ज़ बोला जाता है या कोई भी फ़ेल किया जाता है, काम किया जाता है, उसका ताल्लुक ज़बाने के साथ होता है, उसका ताल्लुक ज़माने के साथ होता है। या तो हम गुज़रे हुए ज़माने के मुतालिक बात करते हैं या हम मौजूदा ज़माने के मुतालिक बात करते हैं या फिर हम आइंदा आने वाले ज़माने के मुतालिक बात करते हैं, जिसे हम माजी, हाल और मुस्तकबिल कहते हैं। इंशाल्लाह इसकी तफसीर बाद में आ जाएगी। इसके अलावा एक बात ये भी आप समझ लीजिए, हम जब भी गुफ्तगू करते हैं या तो हम किसी गायब के लिए करते हैं,
या तो हम किसी गायब के मुतालिक गुफ्तगू करते हैं, या हम किसी हाजिर के मुतालिक गुफ्तगू करते हैं, या हम अपने मुतालिक बात करते हैं। क्योंकि हमने अपने कोर्स में इशारों का इस्तेमाल करना है, कुरान मजीद को समझना है, ये कोई मजाक नहीं है, ये हकीकत है। इसकी इफादियत और इसका फ़ायदा आप खुद महसूस करेंगे। एक एक इशारे से हमारे कई कई मसाइल हल होंगे, कई कई अल्फाज हमें आ जाएंगे। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि हमारी गुफ्तगू या तो गायब के मुतालिक होती है, किसी गायब आदमी या किसी गायब चीज़ के मुतालिक, कि फलां गया, वो गया, उसने ये काम किया, ये गायब के मुतालिक बात। आपने ये किया, आप फलां जगह थे, ये हाजिर के मुतालिक बात। मैंने ये किया, मैं फलां जगह पे था, ये मुतकल्लिम जिसे कहते हैं। तो गायब के लिए हमारा इशारा ये होगा, गायब के लिए हम यूं ही इशारा करते हैं ना, फलां शख्स, फलां कौम, फलां लोग। और हाजिर के लिए हमारा इशारा यूं ही होता है कि आप सब, आप एक, आप दो, आप सब। और मुतकल्लिम अपने लिए यूं इशारा करता है, मैं या हम, मैं या हम। तो आपने चार बातें आज के दर्स में समझ ली। पहली बात, मुज़क्कर और मुअन्नस। मुज़क्कर नर को और मुअन्नस मादा को कहते हैं। मुज़क्कर के लिए हम दाएं हाथ का इशारा करेंगे और मुअन्नस के लिए हम बाएं हाथ का इशारा करेंगे। और दूसरी चीज़, वाहिद तस्निया और जमा। अरबी ज़बान में और दीगर ज़बानों में ये फ़र्क है। अरबी ज़बान में वाहिद के बाद तस्निया का लफ्ज़ बोला जाता है, तस्निया के बाद फिर जमा की बारी आती है, और दीगर ज़बानों में वाहिद के फ़ौरन बाद ही जमा आ जाती है। तो वाहिद, तस्निया और जमा, वाहिद, तस्निया और जमा। इसके बाद हमने आपको गायब, हाजिर और मुतकल्लिम का बताया कि किसी गायब शब्द, जो गैर मौजूद आदमी है या गैर मौजूद चीज़ है, उसके मुतालिक हम बात कर रहे हैं तो इशारा यूं होगा, यूं। और अगर हाजिर चीज़ है या हाजिर है कोई, उसके लिए इशारा यूं। और अगर खुद कहने वाला है तो उसका इशारा यूं। और चौथी चीज़ आपको ये बताई कि ज़माने के अंदर कोई भी फेल किया जाता है, कोई भी काम किया जाता है, वो ज़माने के अंदर होता है। तो अगर गुजरे हुए ज़माने में काम हुआ तो उसको हम माजी कहते हैं, माजी। और अगर मौजूदा ज़माने में काम हुआ उसे हम हाल कहते हैं। और अगर आइंदा ज़माने में काम होना है या आइंदा ज़माने के लिए बात की जा रही है तो उसको हम मुस्तकबिल कहते हैं। तो आज के दर्स में ये चार चीज़ें और चार बातें हमने समझ ली। उसके बाद हम आते हैं ज़मायर मुनफसिला के बारे में। सबसे पहले हम ज़मायर मुनफसिला पढ़ेंगे। ज़मायर मुनफसिला क्या होती हैं? जिस तरह हम उर्दू ज़बान के अंदर बोलते हैं वो, आप, मैं, हम, तुम, वो सब, इसे ज़मायर मुनफसिला कहते हैं। ये वो ज़मायर होती हैं जिसे इंग्लिश में प्रोनाउन कहते हैं। ये वो ज़मायर होती हैं, वो ज़मीरें होती हैं जो कुरान मजीद के अंदर इस्तेमाल होती हैं अलहदा अलहदा, यानी लफ्ज़ के साथ नहीं आती, लफ्ज़ से अलहदा आती हैं, जुदा होकर आती हैं, इसलिए इनको ज़मायर मुनफसिला कहते हैं। तो सबसे पहले हम मुज़क्कर की ज़मायर का इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद फिर मुअन्नस की तरफ आएंगे। तो जिस तरह मैंने आप हजरात को बताया, अब सबसे पहले हम एक मरतबा इसकी दोहराई कर लेते हैं, उसके बाद फिर आपको मैं समझा भी लूँगा। ज़मीर मुनफसिल मुज़क्कर की, आपको मैंने बताया था कि मुज़क्कर के लिए हम दाएं हाथ का इशारा करेंगे, वाहिद के लिए ये इशारा होगा, तस्निये के लिए ये,
यानी दो का इशारा और जमा के लिए यूं इस तरह। अभी हम ज़मायर मुनफसिला इशारों के साथ हम पढ़ते हैं, आप इसको खूब समझ लीजिए। यह देखिए, हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। अब देखिए, मैंने दायां हाथ इस्तेमाल किया है। अब ये इशारा मैंने आपको बताया था, ये गायब की तरफ होता है, ये इशारा गायब की तरफ होता है, ये हाजिर की तरफ होता है, ये मुतकल्लिम की तरफ होता है। तो गायब की तरफ इशारा मैंने किया, क्या कहा? हुआ, वो एक मर्द यानी गायब है। हुमा, वो दो मर्द यानी गायब हैं। हुम, वो सब मर्द यानी गायब हैं। अंता, आप एक मर्द, आप हाजिर हैं। अंतुमा, आप दो मर्द, आप हाजिर हैं। अंतुम, आप सब मर्द, आप हाजिर हैं। आना, मैं एक, मैं हाजिर हूँ। नहनो, हम सब मौजूद हैं। तो मेरा इशारा बिल्कुल उसके मुताबिक है जो बात मैंने आपको बताई। मेरा इशारा अल्फाज के बिल्कुल मुताबिक है। हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। एक मरतबा दोबारा सुनिए। हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। अब इसका मैं तर्जुमा आप हजरात के सामने कर देता हूँ। वो एक मर्द, वो दो मर्द, वो सब मर्द, आप एक मर्द, आप दो मर्द, आप सब मर्द, मैं एक मर्द, हम सब मर्द। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने इसको समझ लिया कि देखिए, मेरे दाएं हाथ से इशारा कर रहा हूँ, दाएं हाथ से मुराद मुज़क्कर के लिए मैं बात कर रहा हूँ, और मैंने इस तरफ अगर इशारा किया है तो ये गायब के लिए इशारा है। तीन सीगे गायब के हैं, वो एक मर्द, वो दो मर्द, वो सब मर्द, हुआ, हुमा, हुम, ये गायब के हैं, ये गायब के तीन सीगे हैं, और तीन सीगे इसी तरह हाजिर के हैं, अंता, अंतुमा, अंतुम, और दो सीगे मुतकल्लिम के हैं, अना, नहनु, अना, नहनु। हाँ, तस्निया के लिए भी नहनु ही आएगा, मुतकल्लिम के सीगों में तस्निया के लिए भी नहनु ही आएगा। तो आज के दर्स में हमने ये आठ ज़मायर हमने सीखी, आठ ज़मीरें हमने सीखी। आज के दर्स में हमने आठ ज़मीरें सीखी। यह कुरान मजीद में तकरीबन 3000 से ज़्यादा मरतबा इस्तेमाल हुई। तो आप सबको, आप तमाम हजरात को मुबारक हो कि आज के दर्स में आपने कुरान मजीद के 3000 अल्फाज का तर्जुमा सीख लिया आपने। तो ये कोर्स इंतहाई आसान है। इस तरह हम रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता चलते जाएंगे, और इसकी इंशाल्लाह मैं अगले दर्स के से पहले जो है दरमियान में इसकी मश्क कराऊंगा, उसको आप ज़रूर समझ लीजिएगा, उस मश्क का आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसी तरह आपसे ये भी एक दरख्वास्त है कि जिस तरह आप मेरे दर्स को सुन रहे हैं, इसको आप अपने घर में अपने बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ भी सुनिए, और जिस तरह मैं मश्क करा रहा हूँ उसी तरह कीजिए। अल्लाह ने चाहा तो आप कुरान मजीद का तर्जुमा सीख लेंगे, फिर आपको इबादत का भी मज़ा आएगा, आपको कुरान पढ़ने का भी मज़ा आएगा, और इसकी दावत का भी मज़ा आएगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें मज़ीद सीखने की हिम्मत और तौफीक अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगले सबक में इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।